हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का मिनी ब्लॉग। तो आज का मिनी ब्लॉग में देख सकते हैं, फाइनली आप लोग को नज़ारा समझ में आ ही गया होगा। ठीक है, तो अंदर चलते हैं, आप लोग को अंदर का ब्यूटीफुल नज़ारा दिखाते हैं। तो वीडियो काफ़ी लंबा होने वाला है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए और वीडियो कैसा लगेगा कमेंट में जरूर बताइएगा। ठीक है, तो बने रहिए वीडियो में एंड तक। चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग।